जरा याद कीजिए, जिगर गोशे रसूल हजरत फातिमा बतूल रजी अल्लाह ताला अन्हा वो हाजिर होती, अब्बा जान देखिए चक्की पीस पीस कर ये गट्टे पड़ गए मेरे हाथ में, कि कुएं से पानी लाती हूँ, मशकीज़ है यहाँ पर बंदियां पड़ गई। हुजूर अब तो आम लोगों पर भी आसानियां हैं, लोगों के यहाँ गुलाम आ गए हैं, कनीजें आ गई हैं, माल दौलत आ गई है, मुझे भी कोई गुलाम कनीज अता हो जाए। और आपको मालूम है ये लख्ते जिगर नूरे चश्म मोहम्मद की सबसे प्यारी बेटी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई शक नहीं इसमें, फातिमा, क्या बीती होगी हुजूर के कल्ब पर। लेकिन फरमाया क्या बेटी, ये दुनिया की चीजें हमारे लिए नहीं है, मैं तुम्हें उससे बेहतर शय देता हूँ। तस्बीह फातिमा हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 मरतबा अल्लाहु अकबर कह लिया करो। लेकिन सोच लीजिए दिल पर क्या गुजरी होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।